Hello students, from today we shall start with another important chapter, that is origin and evolution of life. Most important theoretical chapter, minimum number of diagrams but a huge description. Every point is to be understood clearly. Conceptually, we must be strong enough to answer any type of question. The first part is that how life originated and how it has evolved to this stage. But prior to that, one must understand what is life. In 11th class, in chapter 1, we have studied different features or characteristics of living organisms. Okay, I shall discuss few of them very soon, but primarily we shall try to define this life as a property possessed by an organism to maintain. Now, what to maintain? Its status of physiological reactions, metabolism, etc., and reproduce itself. ये दो सबसे important activities या दो सबसे important चीजें life को define करती है. Now, what are the basic features or characters of life? मैंने बोला है slowly सारा part आराम से समझने के लिए ये चीज जरूरी है, बराबर. Irritability is the most important property of living organisms through which they respond to their external as well as internal environment and the changes occurring. Another important point is growth. Living organisms show growth. They carry out various types of metabolic activities which are either anabolic or catabolic. They are also responsible for energy transformation through photosynthesis and respiration, as you can say. And the most important is perpetuation of life, and that is reproduction. Although all are not unique features of life, whatever, non-living things also show growth. Metabolism can be carried out in a vessel. Reproduction is not the feature of all living organisms, yet they are considered as characters of life. The two most important events which are to be discussed, two main events, are, but kis cheez ki? In the history of life. In the history of life, do sabse important cheeze kaun si, aisa koi ek mark ka question agar mujhe aata hai, so I must be able to answer. The first is origin of life, where it actually originated, when and how, ye bhi to zaruri hai, where, when and how life was originated, and second is evolution of life. Pehle ke explanation mein dusre ka question hai. लाइफ ओरिजिनेट हुआ, नो डाउट, कहीं तो भी वो ओरिजिनेट हुआ, बट क्या सारे फॉर्म्स एक साथ ओरिजिनेट हुए, आज के जैसे सभी थे ऐसा था, या और कोई चीज थी, और ऐसा नहीं था तो वो इतना कॉम्प्लेक्स किस तरीके से इवॉल्व हुआ है, ये भी समझना जरूरी है. इस पूरे पार्ट को समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंट थ्योरीज वेयर पुट फॉरवर्ड.
different theories were given. We shall discuss all these theories, no doubt. But one term is given in your textbook, and that is protobiogenesis. Very first part. There are three words. One is protos. Protos refers to first. Bios. Bios refers to life. Genesis refers to formation. Okay? And that's why the term protobiogenesis at literary part can be translated as first life formation or formation of first life on the earth. And that's why the different theories are to be discussed. The first and most important theory, which was discarded later on, but it is theory of special creation. Understand all points. Read textbook carefully. Answer all the questions in exercise. Okay. The first and most important point is that who proposed this theory? Father Soares. He was a monk. He suggested theory of special creation. But listen that this concept has no scientific support. Is concept ko kisi bhi type ka koi bhi scientific support as such nahi hai. Science ka koi evidence यहां नहीं है, बराबर। ये थ्योरी इस बात को मानती है कि लाइफ इज अ डिवाइन क्रिएशन। वी नो दैट देयर आर सेवरल रिलीजन्स, थिंक टैंक्स, थॉट प्रोसेसेस इन द वर्ल्ड, बराबर। जो सारे अपने अपने होली जो बुक्स हैं उनके उन्हें मानते हैं, और उन सभी बुक्स में ये लिखा हुआ है कि गॉड हैज क्रिएटेड और नेचुरल power or natural superpower has created this life and it is a divine creation. Brother, life is created, theory ke points hum log padh rahe, life is created as such of nothing, as such of nothing. Brother, and all of a sudden, अचानक एक दिन जादू की छड़ी घुमाई और दुनिया जो है वो तैयार हो गई और दुनिया भरे के ऑर्गेनिजम्स अचानक अर्थ पे आ गए, बराबर। बट वी नो दैट इज नॉट पॉसिबल, बराबर। थ्योरी ये बोलती है ऑल ऑर्गेनिजम्स डू नॉट शो एनी रिलेशनशिप, they don't have common phylogeny, brother, that is not true. And the most important point the theory emphasizes over immutable nature of life. Immutable is word mein mutate ye verb hai, aur to mutate ke liye dusra word aata hai, verb aata hai to change. Immutable, unchangeable, no change. Life showed no changes since the beginning, and that is not possible. Brother, and because of all these things, the theory was discarded. But the main reason, beta, ye tha ki yahan koi scientific support nahi hai theory ka. Another important theory came into action. Uska ek image bhi maine diya hai, and that theory is known as कॉस्मोजुइक थ्योरी। कॉस्मोजुइक, इस वर्ड में कॉस्मोजुआ ये मेन वर्ड, जिसका लिटरली मीनिंग है हाइपोथेटिकल। हाइपोथेटिकल का मतलब होता है मे और मे नॉट एग्जिस्ट, अनसर्टेनिटी इज देयर। दिस थ्योरी इज ऑल्सो नोन बाय द नेम पैनस्पर्मिया, बराबर। जहां पैन का मतलब होता है अक्रॉस, बराबर, किसी दूसरे जगह से या थ्रू आउट ऐसा। हु प्रपोज दिस थ्योरी? रिश्टर।
proposed this theory. In 1869, and this was supported by two more scientists. One, Helmholtz, जिसने आगे चल के मिटियोरेट्स का पार्ट दिया, और सेकंड नेम जो है वो है केमिस्ट्री वाले अरेनियस का, बराबर। ये दोनों ने इसे सपोर्ट किया। थ्योरी क्या सजेस्ट करती है ये समझना जरूरी है। थ्योरी ऐसा सजेस्ट करती है कि लाइफ केम ऑन अर्थ फ्रॉम सम अदर प्लेनेट, किसी दूसरे प्लेनेट से ये आया था, बट किस फॉर्म में आया था, इन द फॉर्म ऑफ स्पोर, जर्म सेल्स और जर्म्स और अदर सिंपल पार्टिकल्स। अदर सिंपल पार्टिकल्स के फॉर्म में आया। मिटियोराइट्स का कंसेप्ट भी इसी पार्ट को सजेस्ट करता है। देखो इस इमेज में दिखता है ये बहुत सारे मिटियोराइट्स जो है वो आ रहे अर्थ की तरफ। ऐसा ही कभी शायद कोई आया होगा अर्थ पे, कहीं तो भी गिरा होगा, एंड लाइफ केम इन टू एग्जिस्टेंस। दिस इज कॉस्मोसिक थ्योरी, बट दिस थ्योरी वॉज अगेन डिस्कार्डेड। अनादर इंपॉर्टेंट थ्योरी वॉज गिवन एंड इट वॉज स्पॉन्टेनियस जनरेशन थ्योरी। ओके, स्पॉन्टेनियस जनरेशन थ्योरी, जिसका दूसरा जो नाम है वो है अबायोजेनेसिस। इसको समझना जरूरी है। जेनेसिस यानी फॉर्मेशन, अबायोज का मतलब होता है नॉन लिविंग, यानी थ्योरी ये बोलती है कि लाइफ ओरिजिनेटेड फ्रॉम नॉन लिविंग थिंग्स। नोटेड साइंटिस्ट वेन हेलमॉन्ट प्रपोज दिस थ्योरी। मैंने बोला है चैप्टर थ्योरेटिकल है, बहुत सारी चीजें पढ़नी पड़ेगी। ये सब होने के बाद मैं क्वेश्चंस भी इस पॉइंट के ऊपर बताने वाला हूं, बराबर। द थ्योरी सजेस्ट दैट लाइफ ओरिजिनेटेड अबायोजेनेटिकली फ्रॉम नॉन लिविंग थिंग्स, इट ओरिजिनेटेड एंड स्पॉन्टेनियसली ऑल ऑफ अ सडन। अजीब किस्म के कंसेप्ट ये थ्योरी ने दिए, आगे एग्जांपल्स में आप लोग इसे समझोगे, बराबर। स्पॉन्टेनियसली कहां से, फ्रॉम नॉन लिविंग डिकेइंग रॉटिंग सड़ने वाले, बराबर, मटेरियल्स एटसेट्रा, बराबर। एंशियंट इजिप्ट जो था उसका तो मानना कुछ और ही था, एंशियंट इजिप्ट सपोर्टेड और प्रपोज्ड दैट मड ऑफ नाइल। नो, व्हाट इज नाइल, यू ऑल नो नाइल, अमेज़न, ओके, गैंजेस, ओएंगो, कोलोराडो, मिसिसिपी, टेम्स, All are big rivers in the world, but lengthwise अगर consider करें तो Amazon और Nile, इन्हें कौन नहीं जानता। Amazon ये South America की जान है और Nile ये Africa की जान है। Nile river का mud जब सूखता है, जब वो dry होता है, तब वो क्या क्या produce करता है ये समझना जरूरी है। उन्होंने बोला है कि produced frogs, toad, buffalo, बराबर, different kinds of snakes, बराबर, mice, even dry होने के बाद में crocodile भी produce किए, ऐसा वो मानते थे,
और उस वक्त के सारे फिलोसोफर्स, एनैक्सिमेंडर, एरिस्टोटल, इसका नाम सबको पता है बराबर, प्लेटो, एम्पेडोक्लस, एम्पेडोक्लस, सोक्रेटस, ये जितने सारे लोग हैं इनका कहना था कि यस दिस थ्योरी इज करेक्ट बराबर, सपोर्टेड द व्यू। बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट वॉज दैट नो साइंटिफिक एविडेंस वॉज देयर, इसका किसी भी तरीके से साइंटिफिक सपोर्ट नहीं था, एविडेंसेस नहीं थे साइंटिफिक, और इसलिए स्पॉन्टेनियस थ्योरी जो है वो भी डिस्कार्ड की गई, उसको भी डिस्कार्ड किया बराबर। इस थ्योरी के अगेंस्ट कुछ एविडेंसेस भी आए, एविडेंसेस अगेंस्ट द थ्योरी, जिसने एक और थ्योरी के तरफ हम लोगों को लेके गए, बट वो भी थ्योरी सक्सेसफुल नहीं थी। फेल होने वाली थ्योरी इंपॉर्टेंट कि एक्सेप्ट होने वाली थ्योरी इंपॉर्टेंट, तो मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि फेल होने वाली थ्योरी इंपॉर्टेंट क्योंकि वो किसी नए चीज के ढूंढने के लिए हेल्प करती है बराबर। थ्योरी वॉज, दिस थ्योरी वॉज डिसअप्रूव्ड, थ्योरी वॉज डिस्कार्डेड बराबर। कौन सी थ्योरी? अबायोजेनेसिस की थ्योरी वॉज डिसप्रूव्ड बाई साइंटिस्ट, कब कब ये भी समझना जरूरी है, बाई साइंटिस्ट ऑफ 17th सेंचुरी, 18th सेंचुरी, 19th सेंचुरी, सबने डिस्कार्ड किया इसे। उनका क्या कहना था ये समझना जरूरी है, व्हाट दे सजेस्टेड, दे सजेस्टेड फिनोमेनन ऑफ ओमनिस वीवम एक्स ओवो और वीवो, कितना डिफिकल्ट, इजी है, आपने तो सेल चैप्टर में पढ़ा होगा ना, ओमनिस सेलुला सेलुला, रुडोल्फ हिर्चो, और ये भी हम लोगों ने पढ़ा है वायरसेस के साथ, कॉन्टेजियम वीवम फ्लुइडम, वैसा ओमनिस वीवम एक्स ओवो और वीवो बराबर। इन सिंपल लैंग्वेज what it suggests, organisms can be produced from pre-existing cells only or pre-existing organisms only, I can say, okay, they can be produced from pre-existing organisms only. But there must be some kind of evidence for this. और इसलिए एक एक एक्सपेरिमेंट जो है वो दिया गया। फ्रांसिस्को रेडी, सेवरल स्पेलिंग्स है ये आदमी के नाम के, फ्रांसिस्को रेडी, उसने एक एक्सपेरिमेंट किया। क्या एक्सपेरिमेंट किया? He took a flesh, this is flesh, mass, बराबर, and cooked it. When you cook the flesh, it will have no germ. किसी भी टाइप का कोई भी ऑर्गेनिज्म उसमें हो ही नहीं सकता। और उसने उसके तीन टुकड़े तीन जार्स में, तीन कंटेनर्स में रखे। This is container A, this is container B, this is container C. और तीनों कंटेनर को देखो, इस कंटेनर को उसने ओपन रखा है, ओपन कंटेनर। ये जो है ये कॉर्क सील्ड कंटेनर है बराबर, और ये जो है कवर्ड विथ गॉज और पार्चमेंट पेपर, कुछ बुक्स बोलते हैं पार्चमेंट पेपर से कवर किया, पार्चमेंट पेपर ये सेमी परमिएबल होता है, ये ओपन कंटेनर है और कॉर्क सील जो है उसमें से तो कुछ भी नहीं जाएगा बराबर। कुछ बुक्स बोलते हैं मसलिन क्लॉथ से कवर किया, अब सब बुक अलग अलग तरीके से काम करते हैं। और फिर कुछ दिन के बाद उसने इस इन जार्स को ऑब्जर्व किया, ए बी और सी तीनों जार्स पे मगोट्स जो है, फ्लाइज जो है वो
आए थे, सी पे भी आए, बी पे भी आए, ए पे भी आए, बराबर। बट कुछ दिन के बाद डेवलपमेंट सिर्फ कंटेनर ए में हुई न्यू ऑर्गेनिजम्स की, बी और सी में किसी भी टाइप की नेक्स्ट जनरेशन डेवलप नहीं हुई। ही कंक्लूडेड दैट कि ओपन जार रहेगा तो वही पे डेवलपमेंट होगी, यहाँ कोई इंसेक्ट या कोई पार्ट गया नहीं है, फ्लाइज गए नहीं है, और इसलिए यहाँ कोई लाइफ था ही नहीं, तो लाइफ ओरिजिनेट हुआ ही नहीं अबायोजेनेटिकली। इट वॉज ट्रू। अनदर इम्पॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट वॉज कैरिड आउट बाय वन मोर साइंटिस्ट एंड हिज नेम इज स्पलंजनी। ओके, स्पलंजनी कैरिड आउट एन एक्सपेरिमेंट। व्हाट ही डिड, ही टुक डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेजिटेबल्स एंड एनिमल फॉर हिज एक्सपेरिमेंट। वेजिटेबल्स एंड एनिमल्स स्पेशली फ्लेश, मीट यू कैन से, एंड ही बॉइल्ड दिस फॉर सेवरल डेज। कैन से सेवरल टाइम्स, बॉइल्ड फॉर सेवरल टाइम्स। अब बॉइलिंग किल्स द जर्म्स, ये सबको पता था, जर्म्स वेर किल्ड, जर्म्स का किलिंग हुआ। अब जर्म्स का किलिंग हुआ और फिर उसने ये सारी चीजें देखी, ब्रॉथ हीटेड, कूल किया गया, फ्लास्क लेफ्ट ओपन, जब लेफ्ट ओपन था तब ग्रोथ हुई, अगेन द ब्रॉथ वॉज हीटेड, फ्लास्क वॉज कंप्लीटली सील्ड, देयर वॉज नो ग्रोथ एट ऑल, बट व्हेन ही रिमूव द कॉर्क ऑफ दिस पर्टिकुलर ब्रॉथ, ही फाउंड दैट देयर वॉज ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनिज्म। व्हाट वॉज द कंक्लूजन, लाइफ never originated from this non-living material, was the conclusion. Another experiment was conducted by one more scientist, बराबर, जिनका नाम सबको पता है, वो है लुई पाश्चर, बराबर, पाश्चर्स एक्सपेरिमेंट, दिस इज समथिंग डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, बराबर, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी। व्हाट ही डिड, ही टुक अ ब्रॉथ, बॉइल्ड पार्ट, जैसा सूप होता है ना वैसा ब्रॉथ, इन अ लॉन्ग नेक फ्लास्क, एक लॉन्ग नेक फ्लास्क में उसने वो सारा का सारा पार्ट लिया और उस नेक को देखो, यहां से उसने टैपर किया है और इस तरीके से उसको कर्व किया, ही बेंड दैट नेक। ऐसे फ्लास्क को बोला जाता है स्वैन नेक फ्लास्क, जहां दिस कर्व पार्ट, बेंड पार्ट एक्ट्स एज अ फिल्टर, बराबर, वो फिल्टर की तरह काम करता है। ही हीटेड द ब्रॉथ, ब्रॉथ वॉज स्टरलाइज्ड, स्लोली it was allowed to cool, cooling hua, and he left it like this. Yahan se air aayi, barabar, bacteria and dust from air settle in the bed, ye yahi pe settle hue, yahan se ye upar gaye nahi, aur isliye is broth mein koi growth nahi mili, kab tak, several months, several years tak there was no growth. And what he suggested? He suggested finally that air is a source. For growth. And not the broth. They supported biogenesis. Living organisms produce living organism, बराबर, life originated from pre-existing life only was suggested by these three scientists. But again the theory failed. They could not explain how life originated
एंड दैट्स व्हाई द थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस वाज आल्सो डिस्कार्डेड. दिस इज ऑल अबाउट द प्रिलिमिनरी थ्योरीज पुट फोर्थ बाय डिफरेंट काइंड्स ऑफ साइंटिस्ट, डिफरेंट साइंटिस्ट थ्रू आउट डिफरेंट एरा, बट नो neither a single theory was satisfactory to explain or satisfactorily explained origin of life. आगे चल के chemical evolution का concept जो है life के origin का वो दिया गया. Next video में हम लोग chemical evolution of life जो है उसकी theory और formation of coacervates, उनका structure, ये चीज़ पढ़ेंगे. Thank you very much.